अंडा खाने से जिस्म की कमजोरी दूर हो जाती है। जो शख्स हर वक्त बावजू रहता है, इस पर जादू का असर नहीं होता। बैठकर पानी पीने से दिल के वाल कभी बंद नहीं होते और घुटने हमेशा तवाना रहते हैं। मसाने की कमजोरी हो जाए तो पानी पीने से कमजोरी दूर हो जाती है। अगर आपके चेहरे पर निशान हो तो लीमू के छिलकों को चेहरे पर मसल लो, चेहरे के निशान ठीक हो जाएंगे। कच्चे फल और कच्ची रोटी खाने से इंसान का दिमाग कमजोर हो जाता है। नहाने के बाद सब्ज चाय पीने से बदन की कमजोरी दूर हो जाती है। जिनको भूख ना लगती हो वो नहार मुंह केला खाया करें, भूख लगना शुरू हो जाएगी। पानी में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर पीने से पेट की सफाई हो जाती है। अगर आपके बाल गिर रहे हैं तो जैतून का तेल सर पर लगाना शुरू कर दें, बाल गिरना खत्म हो जाएंगे। सरसों के तेल में नीम के पत्ते जलाकर दांतों में लगाओ, दांत का दर्द ठीक हो जाएगा। सुबह नहार मुंह हवा में लंबी लंबी सांसें लेने से दिल की कई बीमारियां कम हो जाती हैं। ब्लड प्रेशर कम रहने लगे तो चुकंदर खाने से ठीक हो जाएगा। गन्ने की गंडेरियां चूस लिया करें, इससे रुका हुआ पेशाब खुलकर आता है। नहार मुंह शहद का एक चम्मच खाने से उम्र में इजाफा हो जाता है और जिस्म को ताकत मिलती है। जब आप मुस्कुराते हैं तो आपके बदन में तवानाई कई गुना बढ़ जाती है। अगर आप पैदल चलने से पहले अंजीर का एक दाना खा लें तो इससे आपके घुटनों में बहुत ताकत पैदा होती है। गाय का गोश्त इस्तेमाल करने से दिल के वाल बंद हो जाते हैं। जिनको खुश्क खांसी हो, रात के सोते वक्त गरम गरम दूध में एक चम्मच देसी घी डालकर पीने से खुश्क खांसी दूर हो जाएगी। हाफ बॉयल अंडे की जर्दी जिस्म में खून पैदा करती है। 7 अदद किशमिश लें और सूरह फातिहा 7 बार किशमिश पर दम करके खा लें। 40 रोज ये अमल करें, इंशाल्लाह आपका हाफजा तेज हो जाएगा। पेशाब को ज्यादा देर तक रोके रखने से गुर्दों की बीमारी घेर लेती है। नारियल का खालिस तेल चेहरे पर मल लेने से चेहरे के दाने खत्म हो जाएंगे। खड़े होकर या लेटकर पानी पीने वाला बंदा बहुत जल्द कमजोरी का शिकार हो जाता है। हमेशा नीम गर्म पानी पिया करें। ज्यादा ठंडा पानी पीने से चेहरे पर झुर्रियां आ जाती हैं और मैदा जल्दी खराब हो जाता है। कानों के अंदर खारिश का होना याददाश्त कमजोर होने की अलामत है। जो लोग अपने चेहरे को हमेशा तरोताजा रखना चाहते हैं वो हल्दी इस्तेमाल करें। सांस की तंगी हो या खांसी का मसला, सांस की तंगी हो या खांसी का मसला, हल्दी मलट्ठी सौंफ तीनों 2-2 ग्राम पानी 1 कप में उबालकर छान लें और शहद से मीठा करके दिन में इन्हें 3 बार इस्तेमाल करें। सर्दी, नज़ला, खांसी और सांस की तंगी के लिए बेहतरीन कावा है। कंघा करने से इंसान का दिमाग फ्रेश रहता है, परेशानी दूर होती है और बलगम खत्म होती है। पेशाब की जलन के लिए रोजाना 1 चम्मच सफेद जीरा ठंडे पानी के हमरा इस्तेमाल करें। नारियल के तेल में नींबू का रस शामिल करके रोजाना इसे होंठों पर लगाओ, आपके होंठ गुलाबी हो जाएंगे। लहसुन को चबाने से खून की कमी दूर होती है। मजीद अच्छी अच्छी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।